Welcome to Green Valley Digital Classes. We're starting with this lesson today, Structure of Atom. Word atom was first of all coined by Greek philosopher, namely Democritus. We're talking of the 18th century. In 18th century, Greeks were advanced in whatever form science was in 18th century. Therefore, most of the words in science are Greek words. They have Greek origin. Democritus, he was a Greek philosopher. Greeks ye janna chahte the ki matter ka composition kya hai? Matter kis cheez ka bana hai? To ek concept aaya, Democritus ne kaha कि अगर हम कोई चीज लेते हैं, सपोज दिस इज एन आयरन रॉड. अगर इस आयरन रॉड को दो हिस्से करेंगे, वर लेफ्ट विद वन पार्ट, एक पार्ट को छोड़ेंगे, एक पार्ट को पकड़ेंगे, इसको और दो हिस्से करेंगे, एंड वी विल कंटिन्यू दिस प्रोसेस ऑफ डिविजन एंड रीडिविजन. जब हम इस आयरन रॉड को डिवाइड एंड रीडिवाइड करेंगे, अल्टीमेटली हम लास्ट पर उस पार्टिकल पर पहुंचेंगे विच कैन नॉट बी फर्दर डिवाइडेड इंटू सिटल स्मॉलर पार्टिकल्स. सच अ पार्टिकल विच कैन नॉट बी फर्दर डिवाइडेड इंटू सिटल स्मॉलर पार्टिकल्स, अ पार्टिकल विच इज स्मॉलेस्ट इन इटसेल्फ, अ पार्टिकल विच इन इटसेल्फ इज नॉट मेड अप ऑफ सिटल स्मॉलर पार्टिकल्स. सच ए पार्टिकल केम टू बी नोन एज एटम. वर्ड एटम का लिटरल मीनिंग इंडिविजिबल पार्टिकल. तो कॉन्सेप्ट चल पड़ा कि दैट अल्टीमेटली ये जो आयरन रॉड है, ये बनी है एटम्स की. और 18th सेंचुरी में ये कॉन्सेप्ट बना कि अब ये जो एटम है, ये इंडिविजिबल पार्टिकल है, अब ये और छोटे पार्टिकल्स का नहीं बना होगा. तो जब ये कॉन्सेप्ट चल पड़ा कि मैटर इज कंपोज्ड ऑफ एटम्स, तो उस वक्त के जो थिंकर्स थे वो इस काम पर लग गए कि जरा हम देखें कि इस एटम का स्ट्रक्चर क्या है. क्या ये खुद स्ट्रक्चर लेस है कि क्या, या इसका भी कोई स्ट्रक्चर है? तो अब रिसर्च इस फील्ड में चल पड़ा. 10th तक आपने पढ़ा है कि आपसे कोई पूछता है हाउ मेनी पार्टिकल्स आर देयर इन एटम, आपका जवाब होता है कि दैट एटम कंटेन्स 3 फंडामेंटल पार्टिकल्स, प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स, न्यूट्रॉन्स. लेकिन अब 11th में अगर आपसे कोई पूछेगा कि हाउ मेनी पार्टिकल्स आर देयर इन एटम, तो आपका जवाब होना चाहिए दैट एटम कंटेन्स फैमिलीज ऑफ पार्टिकल्स. There is a family called as family of leptons. Leptons means lightweight particles. Like electron. Electron is a lepton. There is a family of particles in atom called as family of baryons.
Baryons means heavy weight particles. Heavy weight particles. Like neutrons, protons. In between these two limits, that on one extreme we have got leptons, then on the other side we have got baryons. Between these two limits, there is another family of particles called as mesons. Middle weight particles. Ya hum kahenge particles of intermediate mass. And we have got different types of mesons, like mu mesons, etc. Pi mesons, etc. Today we say that atom in itself is a world. Atom contains unlimited number of particles. There are families of particles in atom. Lekin literal meaning jo atom ka hai. Literal meaning atom ka, that it is an indivisible particle. Now the question is, modern research kehta hai ki atom particles ka bana hai. Lekin word atom ka lafzi maane indivisible particle. To define kaise karenge atom ko? Definition atom ka hai. Atom is the smallest. Atom is the smallest but divisible particle. Atom is the smallest but divisible particle. Lekin ye jo do adjectives hain, these are contradictory. Agar koi cheez smallest hoga to fir wo divisible nahi ho sakta, fir wo or divide nahi hum kar sakte. But aap likh rahe ho ki that atom is the smallest but divisible particle, to ye do cheeze aap explain kaise karoge? Atom is the smallest particle. Yaad rakho aaj se. Atom is the smallest particle in this sense ki isse chota particle chemical reactions mein involve nahi hota hai. Yani jab bhi do cheezon ke beech mein reaction hoga, wo reaction hoga between atoms of the two substances. Isse chota particle reaction mein participate nahi karega. So in that sense, it is the smallest particle. But divisible, because it contains families of particles. So atom is the smallest but divisible particle of matter, which may or may not be capable of independent existence. Hum kehte hain atom is the smallest but the divisible particle which may or may not be capable of independent existence. Dono cheeze, that atom is capable of independent existence, atom may not be capable of independent existence. Ye explain kaise karenge? Ke atom independently bhi exist kar sakta hai, atom independently exist nahi bhi kar sakta hai. Best example is, we have got a family of elements in the periodic table. Periodic table jo aapne lower classes mein padha hai, usme ek family hai that is called as noble gases, like helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. These are called as noble gases. Now agar main helium gas ko kisi cylinder mein leta hu, helium gas. Helium gas is a
मोनो एटॉमिक गैस, मोनो एटॉमिक, मोनो एटॉमिक गैस ये बना है एटम्स का, हीलियम एटम्स का, एक एटम, अनदर एटम, अनदर एटम, मिलियंस ऑफ एटम्स। वी नो दैट हीलियम का एटॉमिक नंबर 2 है, इसका कॉन्फिगरेशन के शेल में 2 इलेक्ट्रॉन। हीलियम का कॉन्फिगरेशन स्टेबल है। दूसरा हीलियम एटम, इसका कॉन्फिगरेशन भी 2 है, स्टेबल कॉन्फिगरेशन। अगर इन 2 एटम्स का कॉन्फिगरेशन स्टेबल है तो इनके बीच में कोई कोवलेंट बॉन्ड नहीं है। दैट मीन्स हीलियम गैस जो है ये एटम्स का बना है, इंडिविजुअल एटम्स का। देयरफॉर वी से एटम इज कैपेबल ऑफ इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस। यहां पर हम कहते हैं कि एटम इज कैपेबल ऑफ इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस, इसको बॉन्डिंग की जरूरत नहीं पड़ी। नियॉन गैस इज एटॉमिक गैस, मोनो एटॉमिक गैस। नियॉन एटॉमिक नंबर 10, कॉन्फिगरेशन 2 and 8, स्टेबल कॉन्फिगरेशन। दूसरे नियॉन का भी स्टेबल कॉन्फिगरेशन। सो वी से नियॉन एटम इज कैपेबल ऑफ इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस, और वी कैन से ऑल नोबल गैसेस दे आर मोनो एटॉमिक गैसेस। नाउ जो दूसरा मसला है, दैट एटम मे नॉट बी कैपेबल ऑफ इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस, उसकी एग्जाम्पल अगर हम हाइड्रोजन गैस लेंगे, इफ यू टेक हाइड्रोजन गैस, हाइड्रोजन गैस इज अ मॉलिक्यूलर गैस, ये मॉलिक्यूल्स का बना है, इट इज अ मॉलिक्यूलर गैस। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर 1, के शेल में 1 इलेक्ट्रॉन, स्टेबल बनने के लिए, स्टेबल कॉन्फिगरेशन अक्वायर करने के लिए 1 इलेक्ट्रॉन चाहिए। और आप लोगों ने लोअर क्लास में पढ़ा है हाइड्रोजन एटम्स के बीच में कोवलेंट बॉन्ड होता है। तो हियर हाइड्रोजन एटम जो है इट इज नॉट कैपेबल ऑफ इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस, 2 एटम्स के बीच में बॉन्ड है। तो दैट्स व्हाट वी से दैट एटम इज द स्मॉलेस्ट बट डिविजिबल पार्टिकल ऑफ मैटर विच मे और मे नॉट बी कैपेबल ऑफ इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस। स्मॉलेस्ट मैंने समझाया कि इससे छोटा पार्टिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता। डिविजिबल बिकॉज इट कंटेन सो मेनी पार्टिकल्स, सो एटम इज द स्मॉलेस्ट बट डिविजिबल पार्टिकल ऑफ मैटर विच मे और मे नॉट बी कैपेबल ऑफ इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस। ये डेफिनेशन आ गया एटम का, तो वो याद रखना। लिटरल मीनिंग तो है इसका इंडिविजिबल पार्टिकल, मगर है नहीं एटम इंडिविजिबल, इट इज अ डिविजिबल एंटिटी, इट कंटेन सो मेनी पार्टिकल्स। अब हम आते हैं कि ये जो स्ट्रक्चर ऑफ एटम का लेसन जो है, असल में हमें पढ़ना है बोहर्स मॉडल ऑफ एटम। 11th का सिलेबस जो है उसमें बोहर्स मॉडल ऑफ एटम डिस्कस करना है हमें। लेकिन हम लोग कहते हैं कि बोहर्स मॉडल जो है इट इज एन इंप्रूवमेंट ओवर रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम। देयरफॉर इन ऑर्डर टू अप्रिशिएट बोहर्स मॉडल ऑफ एटम वी मस्ट अंडरस्टैंड कि रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम क्या है, उसमें उसने क्या कहा था। नाउ रदरफोर्ड ने 1911 में, रदरफोर्ड ने 1911 में एक्सपेरिमेंट किया विच इज पॉपुलरली कॉल्ड एज स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट, जो आपने लोअर क्लासेस में पढ़ा होगा। स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट से रदरफोर्ड ने कंफर्म किया कि एटम में कोई पार्ट है विच इज पॉजिटिवली चार्ज्ड, और ये जो पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्ट है इट इज डेंसर इन नेचर एंड स्मॉल इन साइज।
रदरफोर्ड स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट से पता चला कि एटम में एक पार्ट होता है जो पॉजिटिवली चार्ज्ड है, स्मॉल इन साइज और डेंसर इन नेचर. दैट पार्ट ऑफ एटम केम टू बी नोन एज न्यूक्लियस ऑफ एटम. तो हम लोग कहते हैं पॉपुलरली दैट रदरफोर्ड स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट लीड्स टू द डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियस. नाउ रदरफोर्ड ने जब स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट किया तो उससे न्यूक्लियस डिस्कवर हुआ. उसके बाद चैडविक ने डिस्कवर किया कि एटम में एक पार्टिकल है जो न्यूट्रल इन चार्ज है मगर मास उसका वन यूनिट ऑफ मास मीन्स मास इक्वल टू दैट ऑफ हाइड्रोजन एटम, मास इक्वल टू दैट ऑफ हाइड्रोजन एटम. चैडविक ने डिस्कवर किया कि एटम में न्यूट्रॉन होता है. दिस पार्टिकल केम टू बी नोन एज न्यूट्रॉन. थॉमसन को क्रेडिट जाता है डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन का. थॉमसन ने इलेक्ट्रॉन डिस्कवर किया. इलेक्ट्रॉन इज नेगेटिवली चार्ज्ड एंड कैरीज वन यूनिट ऑफ नेगेटिव चार्ज. व्हाट इज वन यूनिट ऑफ चार्ज? वन यूनिट ऑफ चार्ज मीन्स इक्वल टू 1.602 इंटू 10^-19 कोलम्स. इस चार्ज को कहते हैं वन यूनिट ऑफ चार्ज. मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इज नेग्लिजिबल. इलेक्ट्रॉन का मास नेग्लिजिबल है, बहुत कम है. इलेक्ट्रॉन का मास बराबर होता है 1/1840 ऑफ दैट ऑफ हाइड्रोजन एटम. यानी अगर आप एक हाइड्रोजन एटम को इतने हिस्से करोगे 1840, फिर एक हिस्से का जो मास है उतना ही मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है. इट्स नेग्लिजिबल. सो क्रेडिट फॉर द डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन गोज टू थॉमसन. देन गोल्डस्टीन ने डिस्कवर किया कि एटम में प्रोटॉन होता है. प्रोटॉन इज पॉजिटिवली चार्ज्ड, कैरीज वन यूनिट ऑफ चार्ज. एज आई हैव सेड, वन यूनिट ऑफ चार्ज मीन्स इतने कोलम्स ऑफ चार्ज. वन यूनिट ऑफ चार्ज एंड मास ऑफ प्रोटॉन इज वन यूनिट. दैट मीन्स इक्वल टू दैट ऑफ हाइड्रोजन एटम. तो रदरफोर्ड ने डिस्कवर किया कि एटम में न्यूक्लियस है और उसकी तीन कैरेक्टरिस्टिक्स हमें बताई कि न्यूक्लियस इज पॉजिटिवली चार्ज्ड, इट इज डेंसर इन नेचर एंड इट इज स्मॉल इन साइज कंपेयर्ड विद द साइज ऑफ एटम. फिर ये जो साइंटिस्ट्स हैं, चैडविक उसको क्रेडिट जाता है डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन का, थॉमसन इलेक्ट्रॉन, उसके बाद गोल्डस्टीन ने प्रोटॉन डिस्कवर किया कि एटम में प्रोटॉन होता है विद दीज कैरेक्टरिस्टिक्स. नाउ रदरफोर्ड ने पहला मॉडल ऑफ एटम दिया हमें. ये जो रदरफोर्ड ने मॉडल ऑफ एटम दिया, एक तो अपना एक्सपेरिमेंट सामने रखा जिससे न्यूक्लियस डिस्कवर हुआ, एंड इन कोलैबोरेशन विद द डिस्कवरीज मेड बाय दीज साइंटिस्ट्स. अपना एक्सपेरिमेंट सामने रखकर और इन साइंटिस्टों के कॉन्ट्रीब्यूशन को सामने रखकर रदरफोर्ड ने मॉडल ऑफ एटम दिया. उस मॉडल ऑफ एटम में रदरफोर्ड ने कहा कि दैट एटम हैज टू पार्ट्स. वन इज द सेंट्रल पार्ट विच इज न्यूक्लियस
and then extra nuclear part. That's electrons. Rutherford ने कहा, atom consists of nucleus and around nucleus electrons revolve in circular fixed orbits. Atom consists of nucleus. Around nucleus electrons revolve in circular fixed orbits like planets revolving around sun. Rutherford termed these electrons as planetary electrons because their motion resembles with motion of planets. So the main part of Rutherford's model of atom is that, as per his model of atom, atom has nucleus and around nucleus electrons revolve in circular orbits, just as planets revolve around sun in the solar system. Now, लेकिन अब सवाल यह है कि फिर Bohr's model of atom क्यों आया? Now, look here. Physics में आप जब motion पढ़ोगे, उसके बाद आएगा circular motion. Circular motion में आप पढ़ोगे कि कोई भी चीज अगर सर्कुलर मोशन एग्जीक्यूट करता है, इफ एनी पार्टिकल एग्जीक्यूट सर्कुलर मोशन, बिकॉज ऑफ द सर्कुलर मोशन अ फोर्स कम्स इनटू प्ले. दैट फोर्स इज कॉल्ड एज सेंट्रीफ्यूगल फोर्स. मैं रिपीट करता हूं, if a particle executes a circular motion, it has to change its velocity at every point of time. It has to change its direction of velocity at every point of time. Now, to change that direction of velocity, a force is required. That force is called as centripetal force. Note कर लो इसको कि that if a particle executes a circular motion, because of this circular motion a force comes into play, we call that force as centrifugal force. और centrifugal force की tendency रहती है कि particle को out of track कर दे, निकाल दे बाहर. तो फिर ये पार्टिकल रहता कैसे है सर्कल में? उसका जवाब ये है कि चूंकि जब पार्टिकल रिवॉल्व होता है, इसको हर लम्हा अपनी वेलोसिटी चेंज करनी पड़ती है. वो वेलोसिटी ये चेंज कर सकता है ओनली व्हेन सम फोर्स पुल्स इट टुवर्ड सेंटर, एंड दैट फोर्स इज कॉल्ड एज सेंट्रीपिटल फोर्स. ये फिजिक्स में आप पढ़ोगे. कमिंग टू अवर क्वेश्चन, Rutherford ने कहा था इलेक्ट्रॉन revolves अराउंड द न्यूक्लियस इन सर्क्यूलर ऑर्बिट्स. लेकिन अगर इलेक्ट्रॉन सर्क्यूलर ऑर्बिट्स में रिवॉल्व करता है, इसके चलने से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पैदा होता है और उस फोर्स की टेंडेंसी होती है कि इस पार्टिकल को बाहर निकाले, आउट ऑफ द ट्रैक कर दे. तो फिर ये पार्टिकल सर्कल में कैसे रहता है? Rutherford ने कहा बिटवीन इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस देयर इज इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, एंड दिस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक्ट्स एज नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स विच बैलेंसेस द सेंट्रीफ्यूगल फोर्स. दैट्स हाउ इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व्स इन सर्क्यूलर ट्रैक, मेंटेन्स इट सर्क्यूलर ट्रैक. तो Rutherford's मॉडल ऑफ एटम के लेट से दो फीचर्स हैं. एक तो न्यूक्लियस पता चलता है कि एटम में न्यूक्लियस है विच इज पॉजिटिवली चार्ज्ड, विच इज स्मॉल इन साइज, विच इज डेंसर इन नेचर. एंड न्यूक्लियस के बाद एक्स्ट्रा न्यूक्लियर पार्ट होता है इन टर्म्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, एंड दोज इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व इन सर्क्यूलर ट्रैक्स
अब उसका यह मसला था कि अगर इलेक्ट्रॉन सर्कुलर ऑर्बिट्स में रिवॉल्व करता है, इसके चलने से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पैदा होगा, उसको बैलेंस करने के लिए सेंट्रीपेटल फोर्स है, और वो सेंट्रीपेटल फोर्स इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। तो रदरफोर्ड ने अपने मॉडल ऑफ एटम से सर्कुलर ऑर्बिट को एस्टैब्लिश करवाया। नाउ द क्वेश्चन इज, अगर रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम आया तो अब बोस मॉडल ऑफ एटम की क्या जरूरत थी फिर? नाउ यू सी दैट, यानी हमें समझ में आना चाहिए रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम में ड्रॉबैक क्या था। ये तो मेन फीचर्स हो गए, ड्रॉबैक क्या था? ध्यान से आप सुनिए। साइंटिस्ट का नाम मैक्सवेल, जेम्स क्लार्क मैक्सवेल। मैक्सवेल ने एक कॉन्सेप्ट दिया, बल्कि एस्टैब्लिश करवाया, दैट कोई भी जो पार्टिकल एक्सेलरेटेड पार्टिकल होगा, जो एक्सेलरेशन में होगा, एनी पार्टिकल विच इज रिवॉल्विंग, एनी चार्ज्ड पार्टिकल विच इज रिवॉल्विंग एक्सेलरेटिंग, अ रिवॉल्विंग चार्ज्ड पार्टिकल लूजेस एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ रेडिएशंस। मैक्सवेल एस्टैब्लिश्ड दैट अ रिवॉल्विंग चार्ज्ड पार्टिकल loses energy in the form of radiations, and those radiations are electromagnetic in nature. Those radiations have two fields associated with them, electric field and magnetic field. ये मैक्सवेल ने establish करके बताया कि revolving charged particle energy lose करता है। जब मैक्सवेल ने यह कॉन्सेप्ट दिया, उधर से रदरफोर्ड ने कहा था एटम कंसिस्ट्स ऑफ न्यूक्लियस एंड अराउंड न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व्स इन सर्कुलर ट्रैक्स, ये रदरफोर्ड ने कहा था। यहां से मैक्सवेल ने यह कॉन्सेप्ट दिया। मैक्सवेल के बाद नील बोहर आया। बोहर ने जब रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम को स्टडी किया, उधर से मैक्सवेल कॉन्सेप्ट इसको समझा, तो बोहर पॉइंटेड आउट, बोहर ने पॉइंट आउट किया कि इलेक्ट्रॉन इज अ चार्ज्ड पार्टिकल एंड रिवॉल्विंग चार्ज्ड पार्टिकल रिवॉल्व्स इन सर्कुलर ट्रैक एज फार एज रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम इज कंसर्न्ड। तो बोहर ने कहा सिंस इट इज अ रिवॉल्विंग चार्ज्ड पार्टिकल इन द लाइट ऑफ मैक्सवेल्स कॉन्सेप्ट इट शुड लूज एनर्जी। इलेक्ट्रॉन इज अ रिवॉल्विंग चार्ज्ड पार्टिकल, देयरफॉर इट शुड लूज एनर्जी। नाउ द क्वेश्चन इज, अवे द इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द न्यूक्लियस, मोर एनर्जी इट हैज। क्लोजर द इलेक्ट्रॉन टू न्यूक्लियस, लेस एनर्जी इट हैज। तो रदरफोर्ड ने कहा कि दैट अगर सपोज दिस इज द न्यूक्लियस ऑफ एटम, सपोज इलेक्ट्रॉन यहां से चल रहा है, एज इट रिवॉल्व्स इन द लाइट ऑफ मैक्सवेल्स कॉन्सेप्ट इट विल लूज एनर्जी। जब ये एनर्जी लूज करेगा तो इसकी एनर्जी घट जाएगी, कम हो जाएगी। अगर इसकी एनर्जी कम हो गई, इट विल मूव क्लोजर टू न्यूक्लियस। As I have said, that जितना इलेक्ट्रॉन दूर होता है न्यूक्लियस से, उतनी उसकी एनर्जी ज्यादा होती है। नजदीक आ गया, उसकी एनर्जी कम है। तो बोहर ने कहा सपोज इलेक्ट्रॉन यहां से चल रहा है, एज इट रिवॉल्व्स इन द लाइट ऑफ मैक्सवेल्स कॉन्सेप्ट इट विल लूज एनर्जी। इसकी एनर्जी जब कम हो जाएगी, ये क्लोज आएगा, और लूज करेगा एनर्जी और क्लोज आएगा। तो बोहर ने पॉइंट आउट किया दैट ऑर्बिट ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन का जो ऑर्बिट है, इट मस्ट गो ऑन श्रिंकिंग। ये श्रिंक होता रहता, ये होना चाहिए, इट मस्ट बी श्रिंकिंग।
लेकिन अगर ऐसा हुआ कि इलेक्ट्रॉन का ऑर्बिट श्रिंक होता गया तो एक स्टेज आएगा, फिर इलेक्ट्रॉन विल फॉल ऑन न्यूक्लियस, दैट मीन्स वो एटम कोलैप्स हो जाएगा। लेकिन बोहर ने कहा ऐसा होता नहीं है, होना चाहिए, बिकॉज ऑफ अगर हम मैक्सवेल्स कॉन्सेप्ट लेंगे तो ऐसा होना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। नाउ द क्वेश्चन इज व्हाई नॉट। उधर से मैंने आपसे कहा कि दैट मैक्सवेल ने एस्टैब्लिश करके बताया था कि रिवॉल्विंग चार्ज्ड पार्टिकल लूजेस एनर्जी। बोहर ने कहा इलेक्ट्रॉन भी रिवॉल्विंग चार्ज्ड पार्टिकल, इट शुड ऑल्सो लूज एनर्जी, लेकिन अगर यह एनर्जी लूज करता गया तो फिर यह न्यूक्लियस पर गिरना चाहिए, मगर ऐसा होता नहीं है। तो बोहर पॉइंटेड आउट दैट रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम का जो लिमिटेशन है, ड्रॉबैक है, वो ये है दैट इट डज नॉट एक्सप्लेन, इट डज नॉट गिव अस एनी आइडिया अबाउट एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन। व्हाट हैपन्स टू एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अराउंड रिवॉल्व करता है इन अ पर्टिक्यूलर ऑर्बिट, उसकी एनर्जी को क्या होता है, क्या वो कांस्टेंट रहती है या घट जाती है या बढ़ जाती है, इसका जवाब रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम से पता नहीं चलता। सो रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम का ड्रॉबैक ये है दैट इट डज नॉट प्रोवाइड अस एनर्जी कंसीडरेशंस ऑफ इलेक्ट्रॉन, या वी कैन से इट डज नॉट एक्सप्लेन स्टेबिलिटी ऑफ एटम, हाउ इलेक्ट्रॉन मेंटेन्स इट्स ऑर्बिट, व्हाई ऑर्बिट डज नॉट श्रिंक, इसका जवाब रदरफोर्ड्स मॉडल ऑफ एटम से नहीं चलता। इसीलिए बोहर्स मॉडल ऑफ एटम आया। इसका मतलब यह है जब हम बोहर्स मॉडल ऑफ एटम पढ़ेंगे उसमें इस चीज को एक्सप्लेन हमें करना पड़ेगा कि एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है, व्हाट हैपन्स टू इट, हाउ इलेक्ट्रॉन मेंटेन्स इट्स ऑर्बिट, एंड दैट विल बी आवर नेक्स्ट लेक्चर, दैट्स बोहर्स मॉडल ऑफ एटम। थैंक यू वेरी मच।